हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस, आज है लोहड़ी का त्यौहार। हम सब की ओर से आप सब परिवार को लोहड़ी की बहुत बहुत बधाइयाँ। तो गाइस, आज हमने कई फंक्शन में जाना है, तो उसके लिए तैयारी करते हैं। बाकी फिर वहाँ चल के दिखाएंगे। अभी तो ये अने यहाँ पर लगा हुआ है गेम खेलने, है ना। तो चलो फिर मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में। का लंच हो रहा है, दोनों जने इकट्ठे। डुगू, क्या हो रहा है? लंच? हाँ बस बस, क्या हुआ? खा लिया? बस बस, हाँ चलो चलो। पानी पियो, पानी। पानी का पानी पी ले, जा पानी पी ले। पानी पानी नहीं पीना है डुगू? पानी पी ले, पानी। वो रहा पानी, हो दे। पानी नहीं है इसमें, पानी नहीं है। वो आ पानी दे, पानी नहीं है, पानी नहीं है। रुक जा रुक जा रुक जा, पानी दूँ इसमें देता हूँ। चल आ गया हूँ टीना के पास। मैंने गाजर का हलवा बनाया है। दिखाओ दिखाओ। ये देखो गाइस, देखो गाजर का हलवा बन चुका है। ये कितना टाइम लग गया? कब से लगे हुए आप? ये मैंने 5 बजे रखा था बनने के लिए। अच्छा। पहले मैंने गाजर को रखा कढ़ाई में, गैस जला के गाजर का पानी सारा वो कर लिया। जब गाजर ने सारा पानी सूख लिया, जब सूख गया पानी गाजर का, फिर मैंने उसमें दूध डाला। फिर दूध सोख लिया, मतलब दूध सूख गया जब, उसके बाद मैंने उसमें घी और चीनी डाली है। और फिर उसके बाद जब वो घी उसमें अच्छे से, मतलब जब घी और चीनी अच्छे से मिक्स होगी, फिर उसके बाद हमने उसमें ड्राई फ्रूट्स और खोया डाला। अच्छा, खोया ऊपर ऊपर डाला है, मिक्स भी करा ना खोया? खोया अच्छे से मिक्स किया है, फिर उसके बाद मैंने ऊपर डाला है। पहले अच्छे से मिक्स किया, गरम में थोड़ा सा मिक्स किया, फिर जब ठंडा हो गया बाकी खोया उसमें डाला। अच्छा। फिर ऊपर से बादाम डाले। बड़ा मोटा बड़ा। तो गाइस, फंक्शन से वापस आ गए हैं। वहाँ पर ज़्यादा वीडियो बनाई नहीं, क्योंकि किसी के घर पे ऐसे वीडियो बनाना अच्छा नहीं लगता था। तो अब हम घर पे आए हैं, घर पे लोहड़ी जला ली है। और यहाँ पर डुगू देखो बैठा है पास में। डुगू, ओ डुगू, चलो। हाँ, ये रेवड़ी मूंगफली भी आ गई है। अभी पहले इधर डालेंगे हम। डुगू, इधर देखो, इधर। हाँ, ठंड लग रही थी। राधा रानी और कान्हा जी भी आ गए हैं।
चलो भाई शगुन करो, डालो भाई डालो, ला मेरे को भी दे। डुगू ने डाल दिया, डुगू भी डाल दे, डुगू के हाथ में डालो, दे डाल दे डाल दे डाल दे। अरे कैसे बैठे इधर, लग रहा है। चलो भाई। हाँ क्या हो गया, ठंड लग रही, ठंड लग रही। भाई बाहर भी फंक्शन चल रहा है, इतनी तेज तेज आवाज आ रही है इधर से। किसी का घर, क्या फंक्शन है दीना? नहीं लोहड़ी का फंक्शन तो है, क्या मुंडा जमा है या कोई शादी शुदी थी? भाई बाहर कितनी धुंध होगी है भाई, वो देखो वहाँ चल रहा है फंक्शन, इतनी धुंध में फंक्शन चल रहा है। और धुंध देखो गाइस कितनी होगी है। चलो चलते हैं अंदर अब। तो गाइस इस व्लॉग को मैं यहीं पर एंड करता हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं फिर नए व्लॉग में, जब तक के लिए बाय बाय।